Anyways, yeah, good evening, guys. Just wanted to confirm whether my audio is clear or not. I mean, is it clear to everyone? Okay, fine. That's great. Okay, let's start the new topic, and that's the conditional statement. So yesterday we have seen like some of the few of the basic programs, like how to write down the program into the execute anonymous window. So let's now understand few of the conditional statement. Conditional statement usually have three different types. As you can see, if, else, I mean, if, switch, and ternary. These are three form of the conditional statement. Now, what is the purpose of conditional statement is very simple. Whenever we wanted to put certain conditions, you know, whenever we wanted to implement a logic where we are supposed to, you know, we are supposed to enter a type of condition, whether if this condition true, then we can perform this operation. And if this condition is false, then we could perform the another operation. So whenever in the logic, you know, and you wanted to have a certain this type of this kind of scenario where we have two separate logic to be, you know, two separate logic to be implemented based on certain criteria, then we actually go with the conditional statements. So let's start with the if first. You know, there are three different types of conditional statement: if, switch, and ternary. Ternary, we are going to see it later when we started with the concepts of class and everything. For now, in this topic, we will be covering your if statement and the switch statement. So it doesn't have any different type, but if this statement have four different forms. Okay, the first is a simple if statement. The second form of if is if else, third is else if, and the fourth one is nested if statements. So these are the four different forms. Let's now start with the simple and the basic form of if condition. So within this keyword if, you know, within this keyword, within this function if, we actually put up the conditions. You know, condition could be anything. We are going to see it in the example, like what could be the different forms of condition, by the way. But then you see, if, you know, if the condition actually evaluates to true, then this statement, what is the statement we have given it under this particular bracket, under this particular logic, will going to be get executed. Otherwise, it will not be executed. And your control will be somewhere around here. Right. If this condition is true, then all the statements under this particular block, what is the block? Opening bracket and closing bracket. Everything with everything, you know, every statement within this particular opening and closing bracket is considered to be the block of if statement. So if the condition tends to be true, you know, if the condition tends to be true, all these block of statement will going to be get executed. And if it fails, you know, if it fails, if the condition actually fails, then this is going to be discarded. And what is below, you know, control will be over here. Let's see what, you know, it must be better if you see with the practical. Let's have, you know, some of the examples. Let me just copy this and see what this program is all about. Yeah, got it. So let's go with the developer console. See, yesterday we have taken one of the programs. What I have done, like I go to the developer console and then I actually from my keyboard, I actually press Control A. That means I have opened this execute anonymous window. So execute anonymous window is a temporary block. It's a temporary editor sort of thing where you could execute your program. You could type and execute it over here. But what is the drawback of this execute anonymous window is like, you know, we couldn't save the program. We don't have any facility that we could save the program from here, execute anonymous window. Then how to save the program exactly, that is what we are going to see in the later topics. When we start with the concepts of object oriented, that time we will be, you know, knowing, that time we will be learning how we can actually, you know, store the program, something like that. Chalo. So yesterday what we have done, collect program, we have entered two of the numbers, like first number and second number, and then we have performed all the mathematical operations over there. So let me, you know, repeat the same program first of all. So a program liya tha humne ki let's enter two integer number. For example, the first number, okay, and let's say first number equals to somewhere like
3060, ठीक है, एंड देन वी हैव अ सेकंड नंबर, ठीक है, द सेकंड नंबर इक्वल्स टू फॉर एग्जांपल 45 और अदर 47, ठीक है, और अदर आई विल नॉट गिव द वैल्यू ओवर हियर, वन दो अलग अलग वेरिएबल डिफाइन करता हूँ फिर वैल्यू देता हूँ. व्हाई? बिकॉज आई वांट टू मेक सर्टेन चेंजेस. सेकंड नंबर, so I have declared two integer variables, first number and the second number. Okay, I'm giving the value to the first number. Let's say the first number is somewhere around 3450, something like this. And let's give the value to the second variable. Second variable is second number. The second number, let's give some value like 67. Okay. Now we have learned how to perform the mathematical operations and then how to display the result also. Let's optimize the code. This will be better. Fine. So we have, you know, three different variables over here. First number, second number, and the result. So first of all, I'll perform the addition. Okay. Result equals. So now you see the spelling, this is actually in uppercase, lowercase, yahan pe main kuch alag likha hu. But still, as I already have told you, Apex is not a case sensitive language. That means this is not going to throw me error. Yani iski wajah se humko error nahi milne wala actually. Theek hai. So let's perform the addition first of all. Now if we perform the addition, this is what? First number plus second number. Theek hai. And then to display the result, we will use this statement system.debug. Theek hai. The result of addition equals to plus, I wanted to print the result over here. Okay, I wanted to print the result. So this is what, this will give me the additions result, right? This will give me the additions result. Now I will perform something like, you know, result equals to, let me just copy the statement. The second will be first number minus second number. ठीक है, एंड देन आई विल प्रिंट द रिजल्ट आल्सो सिस्टम डॉट डीबग द रिजल्ट ऑफ सब्ट्रैक्शन इक्वल्स टू प्लस आई वांटेड वंस अगेन आई विल बी प्रिंटिंग द रिजल्ट ऑफ वैल्यू ऑफ रिजल्ट. ठीक है, सो दिस इज हाउ आई परफॉर्म एडिशन, आई परफॉर्म सब्ट्रैक्शन, एंड मीनवाइल बिटवीन दीज टू आई एम ऑल्सो डिस्प्लेइंग द रिजल्ट ऑन टू द स्क्रीन. Let's go with the second, third operation, and that is your multiplication, right? So let's perform the multiplication of these two numbers. So the operator that time I'm using over here is the asterisk. Okay, chalo. So system.debug, the result of multiplication equals to plus, once again, this RES. ठीक है, एंड फाइनली रिजल्ट इक्वल्स टू, वंस अगेन लेट मी कॉपी द सेम थिंग, आई ऑलरेडी हैव कॉपीड, डिवीजन. ठीक है, फर्स्ट नंबर डिवाइडेड बाय द सेकंड नंबर. सो सिस्टम डॉट डीबग द रिजल्ट ऑफ डिवीजन इक्वल्स टू वंस अगेन प्लस. ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी एग्जीक्यूट अप टू दिस मच ऑफ द पोर्शन, फिर मैं यहाँ पे इफ एल्स स्टेटमेंट को कैसे यूज करना वो आपको बताता हूँ. ठीक है, सो क्लिक दिस ओपन लॉग एंड देन एग्जीक्यूट दिस. सो द रिक्वेस्ट हैज बीन सेंट टू द सर्वर. ओके, सर्वर हैज कंपाइल्ड द एपेक्स इंजन फ्रॉम व्हिच इज प्रेजेंट ऑन टू द सर्वर हैज कंपाइल्ड द कोड एंड इट गिव अस दिस रिस्पॉन्स, यू नो, एज अ रिजल्ट. तो वी आर सीइंग ऑल दिस, व्हाट इज द रिजल्ट ऑफ एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन, राइट? ठीक है. Now see, one thing with the division, addition, subtraction, multiplication पे ये issue नहीं है. लेकिन अगर division में आप ये देखो, okay, let me do it like this. ठीक है, 30 divided by 67. Then what you are expecting? चलो ठीक है, उस केस में भी अपने को result तो आ ही जाएगा. ठीक है, लेकिन integer जो है, integer उसको capture नहीं कर पाएगा. Let's see once again, you know, एक और देख लेते हैं. तो आपको रिजल्ट मिल रहा है डिवीजन का जीरो, बिल्कुल सही, बिकॉज रिजल्ट जो है वो आया है 0. समथिंग, आपने इंटीजर डिक्लेयर किया यहाँ पे. बट अगर मैं ये पॉसिबिलिटी देता हूं,
तब क्या आना चाहिए? एनीथिंग डिवाइडेड बाय जीरो, बिकॉज सी फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर, तो सेकंड नंबर इज योर फर्स्ट नंबर इज न्यूमरेटर एंड द सेकंड नंबर इज डिनोमिनेटर. अब अगर आप किसी भी नंबर को जीरो से डिवाइड करते हो, समटाइम्स यू अटेम्प्ट दिस, यू नो, इफ समबडी बाय डिफॉल्ट एक्सीडेंटली और इंटेंशनली समबडी अटेम्प्ट्स दिस, तो बाय द वे एवरीथिंग डिवाइडेड बाय जीरो गोज टू इन्फिनिटी. इस केस में क्या आना चाहिए? तो हियर इट विल गोइंग टू गिव अस एन एरर, डिवाइड बाय जीरो मैथ एक्सेप्शन, राइट? एंड इफ यू वॉन्टेड टू मेक, यू नो, के प्रोग्राम शुड अवॉइड सच सिचुएशंस, के अभी इसमें क्या हुआ, एक ड्रॉबैक यहाँ पे क्या देखा आपने कि इफ यू नो इफ आई एग्जीक्यूट दिस, मुझे एरर जो मिल रहा है, यू नो, कंपाइलर विल अटेम्प्टिंग दिस के उसको डिवाइड करे जीरो से, तो डिवाइड बाय जीरो इज समथिंग कॉल्ड एज डिवाइड बाय जीरो एक्सेप्शन, डिवाइड बाय जीरो एक्सेप्शन बोलते हैं इसको. जस्ट बिकॉज ऑफ दिस ऑपरेशन, यू नो, जस्ट बिकॉज ऑफ दिस ऑपरेशन, ना तो एडिशन का रिजल्ट मिला आपको, ना सब्ट्रैक्शन का, और ना मल्टीप्लीकेशन का, ठीक है? तो यहाँ पर एक ड्रॉबैक जो हमको ये नजर आता है कि एक ऑपरेशन की वजह से, यानी बिकॉज वी आर अटेम्प्टिंग समथिंग टू डिवाइड बाय जीरो, इस एक ऑपरेशन की वजह से बाकी सारे ऑपरेशंस भी आपके डिस्कार्ड हो गए, सारा का सारा जो एग्जीक्यूशन था वो रोल बैक हो गया जस्ट बिकॉज ऑफ वन ऑपरेशन. तो अगर हम चाहते हैं कि हमारा प्रोग्राम जो है ऐसी किसी कंडीशन को हैंडल करना चाहिए, ठीक है, तो हम उसे कैसे अब बनाए? तो अब यहाँ पे मैं कंसेप्ट लाता हूँ इफ एल्स, इफ का, सिर्फ एल्स का नहीं, इफ का. तो यहाँ पर देखो, इसके पहले कि आप डिवीजन परफॉर्म करो, यानी इसके पहले कि आप डिवीजन परफॉर्म करो, हम एक स्टेटमेंट यूज करते हैं यहाँ पे कि इफ वी विल बी चेकिंग कि इफ सेकंड नंबर इज ग्रेटर देन जीरो, अगर सेकंड नंबर की जो वैल्यू है, इफ इट इज ग्रेटर देन जीरो, अगर सेकंड नंबर की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, तो ही आप डिविजन अटेम्प्ट करिए, देन ओनली अटेम्प्ट दिस डिविजन, तभी आप ये ऑपरेशन परफॉर्म करो. बट इफ इट इज नॉट जीरो, If it is not greater than zero, then don't attempt this. ठीक है, ऐसा. तो उसकी अब इससे क्या benefit मिलेगा आपको कि when this happens, अभी जब ये same program अब मैं execute करूँगा, तो before actually performing this operation, compiler will check, your runtime engine will check कि second number जो है वो क्या if it is greater than zero, क्या ये जीरो से बड़ा है, और अगर होगा तो हम ये ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, यू नो, इन दैट केस इट विल एंटर इनटू दिस पर्टिकुलर ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट एंड विल परफॉर्म द ऑपरेशन. अदरवाइज उसको स्किप कर देगा, यहां पर आ जाएगा. लेकिन ये सारे ऑपरेशन जो है वो टर्मिनेट नहीं होते आपके, जो कि इसके पहले हो रहे थे. ठीक है, लेट्स सी द सेम. अभी देखो, अभी आपका एरर नहीं आया आपको, रादर क्या हुआ कि बाकी का तीन ऑपरेशन एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन ये एग्जीक्यूट हो गए. हाँ, डिवीजन एग्जीक्यूट नहीं हुआ आपका. डिवीजन इसलिए एग्जीक्यूट नहीं हुआ क्योंकि सेकंड नंबर की जो वैल्यू थी वो थी जीरो. और वही अगर मैं इसको फॉर एग्जांपल ऐसा करता हूं, तो अब इट विल सी कि सेकंड नंबर इज ग्रेटर देन जीरो. यस, ऑफ कोर्स 30 इज ग्रेटर देन जीरो. इफ 30 इज ग्रेटर देन जीरो, इट विल एंटर इनटू दिस ब्लॉक, इट विल परफॉर्म द डिवीजन एंड प्रिंट द रिजल्ट. सी व्हाट हैपेंस विद दिस केस. देखो, यहाँ पे डिवीजन भी हो गया. सो मतलब प्रोग्रामिंग पे कभी अगर ऐसी नेसेसिटी आती कि बिफोर परफॉर्मिंग सम ऑपरेशन, यू नो, बिफोर परफॉर्मिंग सम ऑपरेशन, जैसे कि डिवीजन, इफ यू वांटेड टू चेक फॉर अ सर्टेन कंडीशन, हमने देखा कि डिनोमिनेटर की वैल्यू जो है इट शुड बी नॉट ग्रेटर देन इक्वल्स टू, इट शुडंट बी जीरो. इफ इट इज ग्रेटर देन जीरो, देन ओनली वी विल परफॉर्म द ऑपरेशन. बट बाय द वे, इफ इट इज इक्वल्स टू जीरो और लेस देन जीरो, वी विल नॉट परफॉर्म दिस ऑपरेशन. तो अब कभी कभी प्रोग्रामिंग पे जब ऐसा आपको डिसीजन आपको लेने की जरूरत पड़ती है, जहां पे प्रिसाइसली आपको ये देखना है कि बिफोर परफॉर्मिंग सम ऑपरेशन वी शुड चेक अ कंडीशन, देन वी विल गो विद दैट इफ स्टेटमेंट. तो दिस इज व्हाट कंडीशन, एंड इफ द कंडीशन इज ट्रू, देन ओनली इट विल गोइंग टू एंटर इनटू दिस ब्लॉक, अदरवाइज नॉट. अदरवाइज नॉट, इट विल नॉट गोइंग टू एंटर इनटू दिस पर्टिकुलर ब्लॉक, राइट? दिस इज व्हाट द थिंग. ठीक है, द नेक्स्ट इज इफ अलोंग विद एल्स. इफ अलोंग विद एल्स, ठीक है. तो इफ में कैसा होता है कि इफ दिस हैपेंस, इफ दिस इज ट्रू, देन ओनली इट विल बी एग्जीक्यूटेड, और बाकी कुछ भी नहीं. एल्स में कैसा होता है कि इफ दिस ट्रू, यू नो, इफ द कंडीशन इज ट्रू, दिस इज एग्जीक्यूटेड, एल्स दिस इज गोइंग टू बी गेट एग्जीक्यूटेड, द नेक्स्ट स्टेटमेंट इज गोइंग टू बी गेट एग्जीक्यूटेड. मतलब इफ द कंडीशन इज ट्रू, देन दिस ब्लॉक विल बी एग्जीक्यूटेड, और अगर ये कंडीशन फॉल्स होती है, इफ कंडीशन फॉल्स होती है, तो एल्स के अंदर जो ब्लॉक है वो वाला एग्जीक्यूट होता है.
तो यहाँ पे कैसा है कि यू गेट द चांस कि या तो ये कंडीशन एग्जीक्यूट होगी या फिर ये कंडीशन एग्जीक्यूट होगी, आइदर ऑफ टू कंडीशंस में से कोई एक जो है ब्लॉक वो एग्जीक्यूट होने वाला है, या तो इफ का ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा या फिर एल्स का ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, और डिपेंड करता है कि इफ के अंदर की कंडीशन क्या है। अगर इफ के अंदर की कंडीशन ट्रू होती है ना, अगर ट्रू होती है तो ये सारी ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होती है, और अगर इफ के अंदर की कंडीशन फॉल्स होती है तो जो एल्स के अंदर जो ब्लॉक है वो वाली सारी की सारी जो है वो एग्जीक्यूट होती है, ठीक है, वो सारी की सारी एग्जीक्यूट होती है। तो अब जैसे यहाँ पे देख लो, मतलब ये एक सिंपल यही प्रोग्राम है, सेम यही प्रोग्राम है, आई एम जस्ट कॉपिंग दिस मच पोर्शन, पेस्टिंग इट ओवर हियर। व्हाट वी आर डूइंग ओवर हियर इज लाइक we are first of all checking, you know, we are first of all checking the second number hai hamara, that second number is greater than zero or not. If it is greater than zero, then we are performing this operation. Okay, we are performing this operation. So, ye wala agar block execute hoga, to ye wala block ignore ho jayega. Aur agar ye condition false hoti hai, to ye pura block ignore hota hai aur ye execute hota hai. Okay? Okay, let's see. So, abhi aapka second number kya hai? 30. 30 है तो obviously 30 is greater than 0. 30 is greater than 0, you know. If the second number is greater than 0, true, तो ये वाला block execute होगा. और ये नहीं execute होगा, ठीक है? आइए देखें. So once again, let me execute the same program and see what happens. And see what happens with the output. देखिए आपका division perform, right? Division perform हुए. अब मैं इसको थोड़ा changes करता हूँ program में. For example, let me make it 0. अब मैं 0 कर देता हूँ. तो अब जीरो करने से क्या होगा, ऑब्वियसली पहले प्रोग्राम देख लो, यही समझ लो उसको कि जीरो करने से क्या होगा, योर सेकंड नंबर इज ग्रेटर देन जीरो, कंडीशन फॉल्स। नो, जीरो इक्वल्स टू जीरो होता है, बट जीरो इज ऑब्वियसली, है ना, जीरो इज ऑब्वियसली नॉट ग्रेटर देन जीरो, दिस कंडीशन इज गोइंग टू फॉल्स, एंड इफ इट इज गोइंग टू फॉल्स तो ये डिविजन परफॉर्म नहीं होगा, रिजल्ट डिस्प्ले नहीं होगा डिविजन का, रादर सिस्टम डॉट डीबग, मतलब एक मैसेज डिस्प्ले होने वाला है क्या कि वी कैन नॉट परफॉर्म द डिविजन ऑपरेशन एट द सेकंड वैल्यू इज जीरो, आपकी जो दूसरी वैल्यू है वो जीरो है, तो ये मैसेज आने वाला है। सो लेट्स नाउ execute this and let's see what happened with the result. Deepak, देखिए, we cannot perform the division operation as the second number value is zero. ठीक है, ये होता है basically आपका if else statement. This is what your if else statement. One second. So, write an Apex program to find out the result of the students. We have five subject. ठीक है, five subject. Then वही जो पुराना program था अपना कि we will enter the marks of five subject, for example like this. And if the student got you know more than 40, तो वो हम उसको बोलेंगे he is pass. Otherwise he'll fail. You know, otherwise he's failed. ठीक है. तो अब यहाँ पे तो हमने जो एक प्रोग्राम बनाया था, लेट मी कॉपी दिस, प्रोग्राम टाइप करने में समय लगता है, लेट मी जस्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड, लेट मी जस्ट कॉपी इट। तो व्हाट वी आर एंटरिंग यू नो कि इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ऐसे करके हम पांच सब्जेक्ट्स के मार्क्स एंटर करवा रहे हैं, एंड देन वी आल्सो हैव डिफाइंड वन अनदर वेरिएबल कॉल्ड एज टोटल। इसके बाद में हमने क्या किया, सब्जेक्ट वाइज सबके मार्क्स ले लिए, इंग्लिश के मार्क्स, हिंदी के मार्क्स, मैथ्स के, फिजिक्स के और केमिस्ट्री के। ठीक है, तो ये क्या है, इंडिविजुअल एक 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 के मार्क्स। अब इसमें एक चीज नजर आ रही है कि मैथ्स में उसको 19 मिले, यानी बिलो 40 है, तो एक्चुअली स्टूडेंट फेल है, समझ में आ रहा है, बट इसका लॉजिक कैसे लिखेंगे अपन, तो इसका इंडिविजुअल लॉजिक लिखा मैंने। जैसे मैंने लिखा कि इंग्लिश में, इंग्लिश के मार्क्स, मतलब इंग्लिश जो वेरिएबल है इसके अंदर जो कुछ भी स्टोर्ड है, 85, whether the 85 is greater than or equals to 40, तो यहाँ पे कैसा, ग्रेटर देन इक्वल्स टू, मतलब बीच में और होता है, यहाँ बीच में हमेशा क्या होता है, बीच में हमेशा और होता है, ये याद रख। ठीक है, तो और का मतलब क्या होता है, ईदर ऑफ टू कंडीशंस। तो इंग्लिश के मार्क्स या तो ग्रेटर हो या इक्वल्स टू 40 हो, तो इक्वल्स टू तो ना सही, बट इट इज ग्रेटर देन 40, 85 है, 85 इज ग्रेटर देन 40, तो ये कंडीशन हो जाती है ट्रू। ठीक है, इसके बाद हमने देखा है एंड, एंड का मतलब होता है कि सिर्फ यही नहीं देखना है आपको, एंड मतलब ये भी देखना है, इसमें भी पास होना चाहिए, एंड इसमें भी पास होना चाहिए, एंड इसमें भी पास होना चाहिए, एंड इसमें भी पास होना चाहिए, तो ये सारे जो है चारों पांचों सब्जेक्ट जितने भी है बंदे ने सभी में पास होना चाहिए,
अगर आप और लिख दोगे ना, तो अगर एक में भी पास है और बाकी सब में भी फेल है तो भी वो पास ले देगा उसको। तो ये होता है एंड और के बीच का फर्क। तो यहाँ पर आपको एंड ऑपरेटर लगाना है, और सेम लॉजिक कि हिंदी के मार्क्स इट शुड बी ग्रेटर देन इक्वल्स टू 40, फिर एंड मैथ्स के मार्क्स शुड बी ग्रेटर देन इक्वल्स टू 40, तो इफ के अंदर है। तो इफ दिस कंडीशन, यू नो, इफ दिस कंडीशन इज ट्रू कि सारे सब्जेक्ट्स के मार्क्स इज ग्रेटर देन और एटलीस्ट इक्वल्स टू 40 है, तो हम बोलेंगे हाँ सिस्टम डॉट डी ब्लॉक की कॉन्ग्रेचुलेशन भाई साहब, आप पास हो गए, और एल्स यू गॉट फेल। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे कि मैथ्स में उसको 40 के नीचे है, तो यहाँ ऑब्वियसली अपने को ये रिजल्ट आने वाला है। फिर अपन डेटा चेंज करेंगे और एक और पॉजिटिव नेगेटिव दोनों टेस्टिंग परफॉर्म करेंगे। ठीक है, चलो वाई वी नीड टू एंड, अच्छा अच्छा ये एंड ऑपरेटर जो आप बोल रहे हो, अच्छा ये फॉर्मेट ही है ये, अगर आप बोल रहे हो कि टू एंड, तो ये फॉर्मेट है। अगर आपको और लगाना है तो और के लिए आपका जो ऑपरेटर है वो एक नहीं है, ये वाला, ये और ऑपरेटर है। ठीक है, ये वाला और ऑपरेटर है। वैसे एंड के लिए एक एंड नहीं है, ये ऑपरेटर है। ये बेसिकली वी हैव सीन दिस ओवर हियर। थोड़ा सा स्क्रॉल करके मैं पीछे लेके जाता हूँ, और मैंने ऑपरेटर्स बताते वक्त बताया था आपको एंड के लिए दो एंड यूज करना पड़ता है, और के लिए दो और यूज करना पड़ता है। ठीक है, और नॉट के लिए एक्सक्लेमेशन मार्क जो होता है कीबोर्ड में, वन नंबर की जो की होती है, शिफ्ट दबा के आप वन दोगे, नॉर्मल वन दबाओगे तो वन आएगा, शिफ्ट दबा के वन दबाओगे तो ये सिंबल आता है। ठीक है, तो ये है, ये एक्चुअली ये सिंबल्स हैं, दीज आर द नोटेशंस। एंड अगर चाहिए आपको तो दिस इज द ऑपरेटर, लॉजिकल ऑपरेटर, ये और ऑपरेटर है आपका, ऐसा है ये। यहाँ पे एंड देना है अपने को, तो एंड और, अगर और देना है तो ये देना पड़ता है आपको, प्रैक्टिकली दो एंड रहता है। तो ये प्रोग्रामिंग का नोटेशन है बेसिकली, आपको एंड के लिए दो इंसर्ट करने हो। ओके, तो हमारा रिजल्ट आ चुका है, एंड लेट्स सी व्हाट इज द रिजल्ट। तो यू गॉट फेल्ड, बेटर लक नेक्स्ट टाइम, व्हाई, बिकॉज उसको एक में उसको कम मार्क है। नाउ लेट्स मेक इट 90, ठीक है, इसको 90 करता हूँ, भाई किसी और को कम कर देता हूँ, किसी और को 7 कर देता हूँ, तो भी यही रिजल्ट आने वाला है। सेम रिजल्ट इज गोइंग टू बी, यू नो, डिस्प्लेड वंस अगेन, सी द रिजल्ट, डीबग, यू गॉट फेल्ड। तो सभी पे कंडीशन लागू हुई, बिकॉज आपने यहाँ पे एंड लगा रखा है। हाँ, लेकिन अगर इफ द कैंडिडेट गॉट, यू नो, 40 एंड अबव, बिलो 40, आई मीन एटलीस्ट 40 और बिलो अबव 40 इन एवरी सब्जेक्ट लाइक दिस, तो फिर वो पास हो गया। अब देखो आप इसका रिजल्ट क्या आता है। कॉन्ग्रेचुलेशन, यू गॉट पास्ड। ठीक है, सो दिस इज वॉट ई फॉर एल्स का एक और एग्जाम्पल। इफ दिस होल स्टेटमेंट ट्रू, if this whole statement true, then you this block is going to be executed, otherwise not. ab actually yahan pe total ka kaam hi nahi hai, matlab total ka kaam hi nahi dekha jata yahan pe, total mein ye kas average agar nikalni hoti mujhe to mere ko total ka kaam padta tha, agar average is greater than 40 wala program hota to total, halanki yahan total ki zarurat hai nahi apne ko, because inke marks humne directly enter karwa liye aur condition pe humne direct pure hi marks dal diye, to humko total ka kaam nahi hai yahan। तो टोटल मैंने डिलीट कर दिया, ऐसे भी हटा देता हूँ, टोटल की जरूरत ही नहीं है आपको इस प्रोग्राम में। वेयर आई हैव रिटन दैट, या टोटल की जरूरत नहीं है इस प्रोग्राम में। सो दिस वॉज प्लेन इफ, उसके बाद में इफ एल्स। अब आओ एल्स इफ के ऊपर, दिस वन मोर प्रोग्राम फॉर दिस, यू नीड टू फाइंड आउट क्या है कि राइट एन अपेक्स प्रोग्राम टू फाइंड आउट द बिगेस्ट नंबर। ठीक है, तो बहुत सिंपल सा प्रोग्राम है, दो नंबर है, फर्स्ट नंबर सेकेंड नंबर, देख लो फर्स्ट नंबर की एक वैल्यू एंटर करी, सेकेंड नंबर की वैल्यू एंटर करी। ठीक है, दो नंबर, दो इंटीजर लिए, एक फर्स्ट नंबर के नाम से, एक सेकेंड नंबर, दो वेरिएबल्स डिफाइन किए, फिर दोनों को वैल्यूज असाइन करी, फर्स्ट नंबर को ये वैल्यू असाइन किया, सेकेंड नंबर को ये वैल्यू असाइन किया। इसके बाद कंडीशन देख रहा हूँ कि फर्स्ट नंबर इज ग्रेटर देन सेकेंड नंबर, फर्स्ट नंबर इज ग्रेटर देन सेकेंड नंबर, तो व्हाट वी आर प्रिंटिंग, फर्स्ट नंबर इज द बिगेस्ट वन, एल्स व्हाट वी आर प्रिंटिंग, सेकेंड नंबर इज द बिगेस्ट वन। तो ये कोई बहुत ऐसा बहुत बड़ा प्रोग्राम नहीं है, बट एक अच्छा प्रोग्राम है समझने के लिए इफ और एल्स को। ठीक है, सो हैव अ प्रैक्टिस, एटलीस्ट हैव, आपको भले ही आता है मैं वो नहीं बोल रहा, लेकिन टाइप करो, आपको पूरा प्रोग्राम समझ गया कि ये क्या लॉजिकली क्या कर रहा है, फिर भी टाइप करो प्रोग्राम को, भले ही आपको ये पूरा समझ रहे हैं, ये तो फर्स्ट नंबर है, इसकी वैल्यू ये है, इसकी वैल्यू ये है,
तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर इज ग्रेटर देन सेकंड नंबर कंडीशन है, तो ऑब्वियसली फर्स्ट नंबर पढ़ा है तो फर्स्ट ही नंबर आने वाला है, एल्स लिख के आएगा सेकंड नंबर। इफ यू अंडरस्टैंड एवरीथिंग देन आल्सो आई वांटेड यू टू टाइप इट, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्या है पता, टाइप करना और लॉजिक जो है वो आना चाहिए अपने दिमाग में, तो वो आप टाइप करोगे तभी आपको समझ में आता है। तो भले आपको प्रोग्राम आ रहा है फिर भी टाइप करो, ठीक है। आगे द नेक्स्ट द थर्ड टाइप ऑफ इफ स्टेटमेंट इज एल्स इफ। अभी आपने देखा इफ और एल्स, इफ दिस कंडीशन ट्रू तो ये, अदरवाइज ये। अब इसी में एक और चीज आती है एल्स इफ। एल्स इफ कब लगता है पता है, कि जब मल्टीपल मल्टीपल कंडीशन चेक करनी होती है, मल्टीपल मल्टीपल कंडीशन चेक करनी होती है, ठीक है। मतलब उसमें भी इफ और एल्स यूज कर सकते हो आप, इफ और एल्स, ठीक है। एग्जाम्पल बताता हूं मैं, इफ और एल्स, और इसके बीच में यू नो इसके बीच में यहाँ पे कुछ कंडीशन चेक करनी है, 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 तो यहाँ हर जगह एल्स इफ आता है। एक होता है इफ, एक होता है बेसिक इफ, क्योंकि ये कंडीशन ट्रू हुई तो ठीक, अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं हुई तो ये वाली कंडीशन चेक करो, ये वाली कंडीशन। देखो ये कैसा है, इफ दिस कंडीशन ट्रू, अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो ये एग्जीक्यूट करो, अगर ये कंडीशन फॉल्स होती है तो ये कंडीशन चेक करो, अगर ये फॉल्स होती तो ये चेक करो, अगर ये फॉल्स होती तो ये चेक करो, ये फॉल्स होती ये चेक करो, ठीक है, इस तरह से। और सारी फॉल्स होती है यहां से लेके यहां तक तो एल्स के अंदर जो है वो प्रिंट कर दो, दिस इज समथिंग कॉल्ड एज एल्स इफ, ठीक है। तो वही चीज है कि इफ के अंदर जो कंडीशन है सबसे पहले उसको चेक करो, ठीक है, इफ के अंदर जो कंडीशन है सबसे पहले उसको चेक करो, इफ के अंदर जो कंडीशन है सबसे पहले उसको चेक करो, अगर ये कंडीशन ट्रू होती है, अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो फिर ये वाली स्टेटमेंट एग्जीक्यूट कर दो बिना कुछ सोचे समझे, और उसके बाद सीधा बाहर आ जाओ, मतलब एल्स के भी नीचे यहां पर आओगे आप, सीधा नीचे यहां पर आ जाओगे, ठीक है। मतलब इफ के साथ जो कंडीशन दिया वो ट्रू है तो ये सारी कंडीशन इग्नोर हो जाती है, सब कुछ इग्नोर हो जाता है, क्यों, क्योंकि इफ के साथ जो कंडीशन दिया है वो ट्रू हो चुकी है, अगर वो ट्रू है तो ये ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, ये ब्लॉक, और जैसे ये ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, जैसे ही ये ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा इमीडिएटली आपका कंट्रोल जो है वो सीधा सबको बाउंस करते हुए नीचे आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, और ये सब कुछ इग्नोर हो जाएगा यहां से लेके यहां तक, ये सब इग्नोर हो जाएगा, ठीक है। ये कब, जब इफ कंडीशन है ट्रू। अब इफ कंडीशन ट्रू नहीं है, ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है, तो इसके बाद सेकेंड है एल्स इफ। तो अब ये वाली, अगर ये कंडीशन फेल हुई है तो चलो कंडीशन नंबर वन है ये, इफ दिस इज योर कंडीशन नंबर वन, ठीक है, इफ दिस इज योर कंडीशन नंबर वन, तो आप अगर ये फेल हुई है तो आप अब कंडीशन नंबर टू चेक करो, आप जो है कंडीशन नंबर टू चेक करो, अगर ये कंडीशन नंबर ये ट्रू होती ये वाली, ठीक है, तो आप ये वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट करो, और ये ब्लॉक एग्जीक्यूट करने के बाद फिर सीधा नीचे आ जाओ यहाँ पे, ठीक है। ये अगर ये भी कंडीशन फॉल्स होती है, यू नो दिस कंडीशन ऑल्सो फेल्स, तो फिर आप इधर आओ नीचे एल्स इफ, ठीक है, यहाँ पर आप कंडीशन नंबर थ्री चेक करो, अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो ये वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट करो, और ये ब्लॉक एग्जीक्यूट करने के बाद सीधा नीचे आ जाओ, सीधा एल्स के भी नीचे, और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर इसके बाद जो कंडीशन है वो चेक करो, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है, सॉरी, और फाइनली अगर सारी की सारी यहां से लेके यहां तक सारी कंडीशंस फेल होती हैं तो आप सीधा एल्स में जाएंगे, और एल्स के अंदर जो भी, इसलिए इसको डिफॉल्ट ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट बोलेंगे, फिर एल्स मतलब फिर जो कुछ भी यहाँ लिखा है वो बिना किसी कंडीशन के उसको एग्जीक्यूट कर देंगे, ठीक है। हाँ, अब यही दो नंबर का जो प्रोग्राम था, दो नंबर बड़ा छोटे का, इसको देखो, इसको लेके चलता हूँ यहाँ पे, तो व्हाट वी हैव डन, एक इंटीजर दो वेरिएबल डिफाइन करें, फर्स्ट नंबर एंड देन सेकंड नंबर, फर्स्ट नंबर को एक वैल्यू दिया मैंने, सेकंड नंबर को एक वैल्यू दिया, ठीक है, फर्स्ट नंबर इज लाइक 1,22,500, सेकंड नंबर इज 2,22,500, हमें नजर आ चुका है कि सेकंड नंबर जो है वो बड़ा है, ठीक है, सेकंड नंबर जो है वो बड़ा है, ऐसा नजर आ रहा है हमको। देन वी पुट अप अ कंडीशन ओवर हियर, इफ, पहला इफ, पहला इफ कि हम पूछ रहे हैं कि देखिए फर्स्ट नंबर इक्वल्स टू सेकंड नंबर है क्या, इक्वल्स टू मतलब आइडेंटिकल, सेम, इक्वल्स टू मतलब कंपैरिजन, दोनों सेम है क्या, तो क्या फर्स्ट नंबर इक्वल्स टू क्या कंपैरेटिवली दोनों सेम है क्या,
ठीक है, क्या ये नंबर की वैल्यू और ये नंबर की वैल्यू सेम है क्या? इफ दे आर सेम तो हम सिस्टम डॉट डीबग बोलेंगे कि भैया बोथ नंबर्स आर आइडेंटिकल, दोनों नंबर सेम है। तो अभी आप इन दोनों नंबर्स को देख के बता सकते हो कि दीज आर नॉट आइडेंटिकल, दीज आर नॉट सेम, दे आर हैविंग डिफरेंट वैल्यूज, तो ये वाली कंडीशन हो जाएगी फेल्स। ये कंडीशन फेल होने के बाद में ये सीधा एल्स में नहीं जाएगा, पहले इफ और एल्स ही होता था, लेकिन अब बीच में एल्स इफ लिखा हुआ है। बीच में क्या है? एल्स इफ है। ठीक है, आप एल्स के लिए ई कैपिटल दो या ई स्मॉल दो, इट्स वन एंड सेम थिंग। ऐसा जरूरी नहीं कि आपको कैपिटल ही देना है, तो वो आप स्मॉल दो, क्योंकि केस सेंसिटिव नहीं है, सबसे पहली बात ये जान लो। ठीक है, आप इसको कैपिटल दो, ठीक है, इसको स्मॉल दो, फिर इसको चाहो तो फिर से कैपिटल कर दो, कुछ फर्क नहीं पड़ता। देखो अपेक्स जो है ना, अपेक्स केस सेंसिटिव नहीं है, सबसे अच्छी बात अपेक्स की यही है कि अपेक्स केस सेंसिटिव नहीं है। लेकिन एल्स और ईफ के बीच में एक स्पेस होना चाहिए। देखो अगर ऐसा करोगे तो ये कुछ ऑब्जर्व किया आपने, यहाँ पे कलर चेंज हो गया इसका, यही है कि यहाँ पे मिस्टेक हो गई है अपने से। क्योंकि अगर मैं सिस्टम देखूं, ये सिस्टम देखूं या ईव देखूं, तो ये सारे जितने भी कीवर्ड्स है ना, ये कुछ अलग कलर में नजर आ रहे हैं, ये कुछ अलग नजर आ रहा है, तभी समझ जाना कि यहाँ मिस्टेक हो चुकी है। और वही अगर आप ऐसा करके देते हो तो देखो यहाँ पे मिस्टेक नहीं होती, ये इसका कलर जो है बाकी लोगों से सेम हो जाता है। तो ये थोड़ा ना प्रोग्रामिंग टाइप करते वक्त ना ये सब ध्यान दिया करो, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि टाइप करो। अभी तुम्हारी अर्ली स्टेज है, भले तुमको समझ रहा है प्रोग्राम वो इम्पोर्टेंट है, लेकिन तुमको टाइप करना सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अब मैं सेकंड कंडीशन इम्पोज करता हूँ कि क्या फर्स्ट नंबर ग्रेटर देन टू सेकंड नंबर है। अगर ऐसा है तो आप ये बोल रहे कि फर्स्ट नंबर इज द बिगेस्ट। तो अगर ऐसा कुछ भी नहीं, एल्स फाइनली, यहाँ कोई कंडीशन नहीं देखा, मतलब द फर्स्ट नंबर इज नीदर नीदर आई मीन सेम एज टू द सेकंड नंबर, नीदर इट इज ग्रेटर देन, सो ऑब्वियसली आपका जो पहला नंबर है इट मस्ट बी व्हाट, इट मस्ट बी स्मॉलर, और अदर यू कैन से द सेकंड नंबर इज द बिगेस्ट वन। अभी ये इस नंबर, ये दो जो नंबर दिए इससे हम पॉसिबिलिटी अगर चेक करें तो 2,22,500 यानी कि सेकंड नंबर इज एक्चुअली ग्रेटर। पहले वो इस लूप में एंटर करेगा, इसको देखेगा, इसको चेक करेगा, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। फिर इधर आके चेक करेगा कि क्या फर्स्ट नंबर जो है वो सेकंड नंबर से बड़ा है, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा। तो ये दोनों फॉल्स होने के बजाय फाइनली वो सीधा यहां जाएगा और कहेगा कि सेकंड नंबर इज द बिगेस्ट वन। ठीक है, आओ देखो, रिक्वेस्ट हैज बीन सेंट टू द सर्वर और ये रिस्पांस आएगा, यहां से अपन डीबग कर लेंगे, सेकंड नंबर इज द बिगेस्ट वन। देन व्हाट हैपेंस अगर मैं यहां पे आई मेक इट दिस वैल्यू, अब मैं इसको और बड़ा कर देता हूं, तो अब यहां पे क्या आएगा, फर्स्ट नंबर इज द बिगेस्ट वन, फर्स्ट नंबर इज द बिगेस्ट वन। एंड व्हाट हैपेंस यू नो इफ आई पुट द सेम वैल्यू, अगर मैं दोनों वैल्यू को सेम कर देता हूं, फॉर एग्जांपल इफ आई पुट द बोथ वैल्यू हैज टू बी द सेम, देन सी व्हाट हैपेंस, बोथ नंबर्स आर आइडेंटिकल। तो दिस इज हाउ यू नो एल्स इफ एक्चुअली वर्क्स। नाउ वी मस्ट हैव समथिंग, यू नो सम मोर एग्जांपल्स, आगे में आएंगे फिर। द लास्ट टाइप ऑफ इफ इज नेस्टेड इफ, नेस्टेड इफ। नेस्टेड में क्या होता है कि इफ दिस इज द ब्लॉक, दिस इज द ब्लॉक ऑफ इफ, ठीक है, एंड दिस इज द ब्लॉक ऑफ एल्स, दिस इज द ब्लॉक ऑफ एल्स। नाउ विद इन दिस ब्लॉक ऑफ इफ, उसके अंदर भी यू नो विद इन द ब्लॉक ऑफ इफ वी हैव वी अनदर हैव यू नो वी हैव मोर इफ एंड एल्स स्टेटमेंट, इसके अंदर भी इफ और एल्स है। ठीक है, दिस इज समथिंग कॉल्ड एज नेस्टिंग ऑफ इफ एल्स कंडीशन। नेस्टिंग मीन्स पुटिंग मोर देन वन, पुटिंग मोर देन वन इनटू द सेम, दैट इज समथिंग कॉल्ड एज नेस्टिंग। तो एक ब्लॉक के अंदर और अगर इफ एल्स यूज होते हैं तो वो बेसिकली कहलाता है आपका नेस्टिंग ऑफ इफ एल्स स्टेटमेंट। तो ये जरूरी नहीं इफ में ही हो, इट कुड ऑल्सो बी इनसाइड एल्स, के अंदर भी इफ हो सकता है, एल्स के अंदर भी इफ एल्स हो सकता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इफ में ही रहेगा। ठीक है, तो ये नेस्टिंग जो है वो दोनों में से किसी पे भी हो सकती है, नेस्टिंग इफ ब्लॉक के अंदर भी हो सकता है, तो नेस्टिंग एल्स ब्लॉक के अंदर भी हो सकता है। ठीक है, ऐसा। चलो, सो वी हैव वन प्रोग्राम ओवर हियर, इस प्रोग्राम को समझ लो एंड देन यू नीड टू टाइप दिस प्रोग्राम। एक प्रोग्राम है जिसमें वी हैव टू फाइंड आउट द स्टूडेंट रिजल्ट एंड कैलकुलेट द ग्रेड। तो पहली चीज है कि वी हैव फाइव सब्जेक्ट्स, पांच सब्जेक्ट है जिनके मार्क्स एंटर करवाने हैं, हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री। सबसे पहले आपको कैलकुलेट करना है टोटल, तो आप ऑब्वियसली क्या करने वाले हो, फॉर एग्जांपल आप सबसे पहले तो वेरिएबल डिफाइन करोगे, इंटीजर जो भी है, और यहाँ पर आपको टोटल और एवरेज का काम है। तो द फर्स्ट थिंग व्हाट यू विल डू ओवर हियर कि आप सबकी वैल्यूज दोगे सारे सब्जेक्ट्स की, सारे वेरिएबल्स की, उसके बाद टोटल कर लोगे, टोटल विल बी द एडिशन। तो ये हो गया शो द टोटल मार्क्स ऑफ एवरी स्टूडेंट। ठीक है, ये हो गया टोटल, इसको भी आपको प्रिंट करना पड़ेगा।
सिस्टम डॉट डीबग टोटल मार्क्स आर, सी टोटल मार्क्स आर, टोटल की वैल्यू प्रिंट कर रहा हूँ मैं, यानी ये जो वेरिएबल पे हमने कैलकुलेट किया वो, तो ये हमको प्रिंट करना है। यहाँ प्रोग्राम में लिखा है कि कैलकुलेट द टोटल मार्क्स, तो वो हमने कैलकुलेट कर लिया, कैसे, टोटल इक्वल्स टू दिस होल स्टेटमेंट। दूसरा ये कह रहा है कि फाइंड आउट वेदर द स्टूडेंट इज, स्टूडेंट का रिजल्ट क्या है। तो स्टूडेंट पास है, स्टूडेंट क्या है, पास है, कब है पास, स्टूडेंट जो है वो पास है कब है, इफ द स्टूडेंट गॉट, इफ द स्टूडेंट गॉट मोर देन 40% इन ईच सब्जेक्ट तो स्टूडेंट पास है, वरना नहीं। ठीक है, तो इफ द स्टूडेंट गॉट मोर देन 40% इन ईच मार्क, अभी मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने टोटल कैलकुलेट किया। ठीक है, टोटल कैलकुलेट करने के बाद फिर मैंने वही पुरानी कंडीशन जो इसके पहले भी हमने यूज किया है कि मैथ्स के मार्क्स शुड बी ग्रेटर देन इक्वल्स टू 40 एंड इंग्लिश के मार्क्स शुड बी ग्रेटर देन इक्वल्स टू 40 एंड हर सब्जेक्ट, तो ये हमने पूरा कर लिया सारे सब्जेक्ट्स के लिए। एंड इफ दिस कंडीशन इज ट्रू, इफ दिस कंडीशन इज ट्रू मतलब सारे सब्जेक्ट्स में बच्चे को 40 एंड अबव ही मार्क्स मिले हैं, तो सबसे पहली बात, दो बातें, पहला तो बंदा पास है, पहली चीज तो वो पास है, तो आप यहाँ पे एक सिस्टम डॉट डीबग लोगे और कहोगे कि हाँ भैया आप पास हो चुके, कॉन्ग्रेचुलेशन। साथ ही साथ आप उसका टोटल भी प्रिंट कर दीजिए जो कि आपने ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखा है। तो एक तो ये कि आप पास हो चुके हैं, क्यों, क्योंकि आपके सारे सब्जेक्ट्स में आपको 40 एंड अबव मिला है। इफ दिस कंडीशन इज ट्रू देन ओनली वी आर एंटरिंग दिस। अच्छा, अगर ये कंडीशन फॉल्स हुई तो सबसे पहले बताओ इसका मतलब क्या होता है। अगर इसको एक भी सब्जेक्ट में या एक से ज्यादा सब्जेक्ट में या सारे सब्जेक्ट में 40 एंड बिलो है, तो हम इस ब्लॉक के तो बाहर आ जाएंगे, इस ब्लॉक के तो बाहर आ जाएंगे, हम एल्स में आएंगे, और एल्स में आने के बाद आप लिखोगे कि आप हो गए हैं फेल, क्योंकि आपके जो टोटल मार्क्स हैं वो आए हैं, ये टोटल है जो भी है वो टोटल आपको प्रिंट कर देना है। तो टोटल हम दो बार प्रिंट करना है, मतलब दो अलग अलग जगह लिखना है, या तो वो पास हुआ है तो आप लिखोगे कॉन्ग्रेचुलेशन भाई साहब आप पास हो गए, ये आपके टोटल मार्क्स हैं, अगर फेल हुआ है तो ये तो यहाँ था, ये सिंपल लॉजिक था। अब इसमें एक चीज और है, और वो है कि आपको उसकी ग्रेड भी कैलकुलेट करनी है, एवरेज भी कैलकुलेट करना। चलो ठीक है, एवरेज कैलकुलेट कर लिया, मतलब एवरेज के लिए अपन ने एक फॉर्मूला लिख रखा है एबीजी, तो एवरेज होता है आपका टोटल डिवाइडेड बाय 5, बिकॉज 5 है तो एवरेज की जो वैल्यू आएगी वो आएगी टोटल डिवाइडेड बाय 5। एवरेज कब कैलकुलेट करना है, जब वो बंदा पास है, अगर पास है तो ही ये सब करो, फेल है तो उसके एवरेज मत कैलकुलेट करो, फेल है तो कोई जरूरत नहीं है अपने को, अगर बंदा फेल हो गया है तो उसके एवरेज कैलकुलेट करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, लेट मी टेक दिस प्रोग्राम, उधर ले लेता हूँ, वन सेकेंड। So, yes, what we are doing, तो हमने यहाँ पे सारे सब्जेक्ट ले लिए, सारे सब्जेक्ट के मार्क्स एंटर करवा लिए, उसका टोटल निकाल लिया, और ये देखा कि अगर टोटल टोटल नहीं, अगर सारे सब्जेक्ट्स में, सभी के सभी सब्जेक्ट में ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 40 है, तो आप कहेंगे कि हाँ आप पास हो चुके हो। अगर आप पास हो चुके हो तो आपको एवरेज भी निकाल लिया, साथ ही साथ आप उसका टोटल भी प्रिंट कर दोगे, एवरेज विल बी योर टोटल डिवाइडेड बाय 5। और अगर ऐसा नहीं है तो आप सिंपली बोलो कि आप फेल हो चुके हैं और ये जो है ये आपके टोटल मार्क्स है। ठीक है, अब हम आते हैं जो एक्चुअल यूज केस दिया है। यूज केस ये दिया है कि एक बार जब आपने एवरेज कैलकुलेट कर ली तो बेस्ड ऑन एवरेज आपको ग्रेडिंग बतानी है उसकी। तो अगर बंदे की एवरेज जो है ना, इफ एवरेज इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 60, इफ एवरेज इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 60 तो ग्रेड ए है। ठीक है, ग्रेटर देन इक्वल्स टू 50 से लेके ये लेस देन 60 वाला है सॉरी तो ग्रेड बी, अदरवाइज ग्रेड सी। ठीक है, इस तरह से वन सेकंड। ठीक है, सो इफ द एवरेज इज ग्रेटर देन 60 तो इट्स ग्रेड ए, एवरेज इज ग्रेटर देन 50 एंड एवरेज बिलो 60 तो ग्रेड बी, एंड द एवरेज इज ग्रेटर देन 40 एंड एवरेज इज बिलो 50 तो ग्रेड सी। तो ये कैलकुलेशन अपन यहाँ पे इस तरह से इंप्लीमेंट करते हैं। अब हम else if और else if लगाते हैं। तो if average is greater than 60, सबसे पहली चीज, अगर average जो है, if it is greater than 60, तो कौन सी ग्रेड है, ग्रेड ए। तो if average is greater than 60, तो आप प्रिंट करोगे ग्रेड ए।
else if लगाना, अगर else नहीं लगाओगे तो if लगाओगे तो क्या होता है बताऊंगा। तो ये भी प्रिंट होगा, ये भी प्रिंट होगा, ये भी प्रिंट होगा, ये भी प्रिंट होगा, दिखाता हूँ मैं आपको, वो भी दिखाता हूँ अभी। else, else के साथ if, else if। अब दूसरी चीज, अगर ये फॉल्स हो गया तो फिर ये चेक होगा, ठीक है। तो अगला क्या है कि एवरेज इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 50 एंड इट इज एवरेज इज ग्रेटर बिलो 60, लेस देन 60। तो एवरेज इज ग्रेटर देन 50 एंड एवरेज इज लेस देन 60, तो सिस्टम डॉट डीबग आपकी ग्रेड भी। और सिमिलरली एल्स इफ ये है तो ऐसा। तो अभी जो हमने एंटर किया, एक तो पहली बात तो ये फेल है, ये क्या है, फेल है। तो पहले फेल ही चेक कर लेते हैं, बिकॉज वो सिंपल सिर्फ दो ही स्टेटमेंट प्रिंट होने वाली, ये दो। तो एक तो ये क्या फेल है, आपका टोटल मार्क्स ये, तो हमें क्या करते हैं इसी को प्रिंट कर लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो आप फेल हो चुके हैं और आपके जो टोटल है वो ये है, ये फेल वाला लॉजिक अपना सही काम कर रहा है। अब एक काम करते हैं, बच्चे को पास करते हैं और फिर उसका देखते हैं बाकी चीजें कैसे काम करती हैं, ठीक है। तो अब मैंने सारे मार्क्स जो आप देख रहे हैं वो 40 के ऊपर है अकॉर्डिंग टू द लॉजिक। आओ तो यहाँ पे पहली बात कि आप पास हो चुके हैं, आपके टोटल मार्क है ये, आपके एवरेज मार्क ये है और जो ग्रेड है वो ए है, बिकॉज उसका जो टोटल आया है, ठीक है, जो एवरेज आई है वो देखो आप 84 है। और हमने जो फॉर्मूला बनाया है अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला, फॉर्मूला ये बोलता है कि अगर ग्रेटर देन एवरेज इज ग्रेटर देन 61 से लेके 100 तक, तो उसको ग्रेड ए देना है। दैट मीन्स ये सही काम कर रहा है, मतलब आप यहाँ चेंजेस करोगे तो सही काम कर रहा है। मैं इंपॉर्टेंटली क्या दिखाना चाहता हूँ कि अगर आप एल्स इफ ना लेते हुए इसको सिर्फ एल्स लो, इफ ये एवरेज इज ग्रेटर देन ये, इफ एवरेज इज ग्रेटर देन ये, तो क्या फर्क पड़ता है वो देखो। अभी आप प्रोग्राम गलत नहीं होगा, प्रोग्राम सही रहेगा, एग्जीक्यूट भी होगा, पर ये भी एग्जीक्यूट, ये भी दिखेगा, ये भी दिखेगा और ये भी दिखेगा, ठीक है। आओ देखो क्या फर्क पड़ता है सेम प्रोग्राम पे, लेट्स सी व्हाट हैपेंस। नहीं यार, अच्छा इसकी वजह से हो रहा है, ठीक है समझ गया। अगर एक कंडीशन रहती यहाँ पे, इफ द कंडीशन वॉज लाइक दिस, ठीक है, तो ये भी प्रिंट होता, ये भी प्रिंट होता, ये भी प्रिंट होता, बट बिकॉज हमने यहाँ पे रेंज देके रखी है, रेंज की वजह से ये एक ही ले रहा है। लेकिन ऐसा जब भी आपको मल्टीपल कंडीशंस होती हैं, जब भी मल्टीपल कंडीशंस होती हैं, इट इज ऑलवेज बेटर कि हम लोग यहाँ पे else if यूज करें। वरना अब ये इसलिए काम कर रहा है क्योंकि यहाँ पे एक रेंज है, मतलब 50 से अबव है, यानी 51 से लेके 59 तक है, तो ये इसीलिए काम कर रहा है। अदरवाइज क्या होता था, ये भी प्रिंट होता, ये भी प्रिंट होता और ये भी प्रिंट होता था, ठीक है। सो दिस इज व्हाट द कंडीशन इफ एल्स, एंड इसको नेस्टेड इफ भी बोलते हैं। तो इफ के अंदर ही हमने एक और इफ लिया और उसके अंदर भी फिर हमने एल्स इफ ले लिया, तो ये सब अलाउड है। अब ये जितना कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा है ना, ये जितना कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा है, इसको अपन शॉर्ट कर सकते हैं स्विच स्टेटमेंट से। वो कैसे करते हैं मैं बताता हूँ, पहले आप इसकी प्रैक्टिस करो, ठीक है। एक दिन में दोनों चीजें पढ़ लोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, पहले इसी की प्रैक्टिस करो। और कुछ एग्जांपल्स और होंगे यहाँ पे, जैसे यहाँ पर ये एक एग्जांपल है कि अगर कोई एंटर करता है मंथ का नंबर, मतलब 1, 2, 3, 4 जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, तो हम बोलेंगे विंटर सीजन प्रिंट करना है। ये सेम प्रोग्राम इससे बनाओ, यही सेम प्रोग्राम स्विच स्टेटमेंट से भी बना के दिखाऊंगा आपको मैं। पहले आप यही बनाओ, नॉर्मल इफ एल से ही बनाओ कि अगर कोई ये नंबर एंटर करता है बिटवीन 1 to 4 तो आपको प्रिंट करना है विंटर सीजन, कोई 5 to 8 एंटर करता है समर सीजन, 9 to 12 करता है स्प्रिंग सीजन। अब गाड़ी करने वाले बहुत लोग होते हैं ना, वो 1 के below 0 एंटर करेंगे या फिर 12 के ऊपर, तो वो तो मंथ होता ही नहीं है साल में, एक से जनवरी से लेके दिसंबर तक होता है, 1 से लेके 12 महीने होते हैं। तो अगर कोई ज्यादा का होशियार आएगा वो ये करेगा तो उसको बोलना इनवैलिड मंथ एंटर किया, तू पागल है क्या रे बोलना, ऐसा मतलब ये सब नहीं बोलना, अच्छे से मैसेज प्रिंट करना इनवैलिड मंथ करके। तो ये लॉजिक बनाओ एक, उसमें भी वही आएगा आपका नेस्टेड इफ एल्स ही आने वाला है, और कुछ असाइनमेंट्स भी हैं, तो काफी कुछ है यहाँ पे। वीकडेज प्रिंट करना, 1 है तो मंडे प्रिंट करना, 2 है तो ट्यूसडे प्रिंट करना, उसके लिए प्रोग्राम बनाओ। उसके बाद में डिस्काउंट जो है वो बिल अमाउंट कितना हुआ उसके ऊपर में, ठीक है। सो बिल अमाउंट अगर 1000 से 30,000 है तो उसके बिल पर 10% डिस्काउंट आना चाहिए, इस टाइप से ये बनाओ। प्रोग्राम बने हुए भी हैं वैसे तो, आप चाहो तो कुछ सॉल्व एग्जांपल्स है, कुछ अनसॉल्व एग्जांपल, जैसे ये वाला सॉल्व है प्रिसाइसली, बाकी के अनसॉल्व है, गो एंड ट्राई विद दिस, यू नीड टू डू सो मेनी थिंग्स। उसके बाद फिर मैं लेता हूँ स्विच स्टेटमेंट। तो अभी तो कल परसों छुट्टी है, मतलब मंडे से लूंगा, फिर करो प्रैक्टिस करो, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पे, इतना करोगे तो आपको बहुत ईजिली फिर जम जाएगा सारी चीजें, ठीक है। नेक्स्ट प्रोग्राम में स्विच स्टेटमेंट लेता हूँ मैं।